हेलो फ्रेंड्स, क्या आप भी सिनेमैटिक प्रोफेशनल साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड करना चाहते हो? शॉर्ट वीडियो के लिए, लॉन्ग वीडियो के लिए, कॉमेडी वीडियो के लिए, फनी वीडियो के लिए, फैक्ट वीडियो के लिए, टेक वीडियो के लिए, हॉरर वीडियो के लिए, अरे बस कर भाई। जो कि बड़े बड़े क्रिएटर्स यूज करते हैं, या फिर आपने कोई भी साउंड इफेक्ट जो कि सुन रखा है, आपको वही चाहिए, वो भी फ्री में, तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हैं। इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी चीज बताऊंगा जिससे आप कम से कम 5000 साउंड इफेक्ट्स। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं कोई लिंक वगैरह नहीं दूंगा, मैं आपको सिंपली प्रोसेस दिखा देता हूं, आपको सिंपली मेरे पीछे पीछे चलना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको सर्च आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है माई इंस्टेंट। इस पर क्लिक करके सर्च कर देना है। अब आप देखोगे हमको एक वेबसाइट नज़र आएगी, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। पहली वाली वेबसाइट को ओपन कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर भंडार दिख जाएगा, साउंड इफेक्ट्स का भंडार। आपको जो भी साउंड चाहिए सिंपली आप उसको यहाँ पर सर्च कर सकते हो और आप यहाँ पर सुन कर भी साउंड डाउनलोड कर सकते हो। जिस भी टाइप का आपको साउंड चाहिए, आप यहाँ पर स्क्रॉल कर करके थक जाओगे, इतने सारे साउंड हैं यहाँ पर, हर तरीके के आपको साउंड मिल जाएंगे। और आप चाहें तो इसका ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए मैं आपको थोड़ा एग्जांपल के लिए कुछ साउंड सुना देता हूं, जो कि आपने कहीं ना कहीं तो सुना ही होंगे। ऐसे ही बहुत सारे साउंड, और आप चाहे तो कुछ भी यहाँ से सर्च कर सकते हैं। जैसे कि मैं ब्लास्ट का साउंड चाहता हूँ, सिंपली यहाँ पे ब्लास्ट लिख दूंगा और सर्च करूंगा। जी ये देखिए, ये देखिए। चलिए फ्रेंड्स, अब सीखते हैं आखिर इनको डाउनलोड कैसे करना है। तो सिंपली आपको करना कुछ नहीं है, आपको इस नाम पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नाम पर क्लिक करेंगे, आपको थोड़ा ऊपर स्क्रॉल करना है, आपको एक ऑप्शन दिखेगा डाउनलोड MP3, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। डाउनलोड अगेन पर क्लिक कर देना है। नाउ ये देखिए, हमारा साउंड आ चुका है मेमोरी में। इस तरीके से आप कोई भी वायरल साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड कर सकते हैं। आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई अदर चीज़ चाहिए आप मुझे कमेंट में बोल सकते हैं। थैंक यू सो मच।